chairman reclaiming Telangana heritage, and you are going to present your views on women in ancient Indian literature and Harappa era links to Devi cult. Mr. Rao, please. Hello everybody on the dais and before the dais, and my paper starts on this. During the Buddhist period, we see the intellectual advancement of women, enjoying a status similar to the status of men. In the classical period, the ancient Greek and Rome women enjoyed the same status. This can be clearly observed on the inscriptions of Buddhist caves and some coins with Brahmi legend. We find during this period women has already emerged from the domestic arena into the political stage, owned immovable property, managed their estates, and even fought wars with their troops, ruled the kingdoms. Kings were known by mother's name during Satavahana eras, such as Gautamiputra and Vedisri Satakarni. Naganika, a real wife of Satakarni, is a queen, is like Queen Victoria in our ancient era. Gargi Vachaspati was the only example one can quote for women's education and freedom from the most ancient days. She has invited to attend an assembly of scholars to discuss philosophical matters. King Janaka of Vaidheya convened a conference. In Brihadaranyaka Upanishad, Gargi appeared for the first time. Gargi, a great philosopher, not only attended conference but also challenged the most revered philosophers of that day, Yajnavalkya. You will be surprised that some Harappan traditional statues and seals have been shown that women with bangles, kadas on legs are still used in Dholavira and in Telangana Banjara region. The great poet Valluvar went on one step further and says that any chaste woman has the power to make rain. Arundhati, the great sage, remembered couple ought to be see that after the marriages in the sky. In our Telangana region, immediately after the marriage, the priest took take the couple outside the area and he shows in the broad daylight, this is the Arundhati. How far we can trust, that is a different thing. Seals from the Mahanjadaro, the seven goddesses are depicted as deity with horned headdresses and bangles on both arms, standing in a people fig tree and looking down on the kneeling worshippers. Same thing can be observed in the Viking rulers, where they also wear the same headdresses on their head, which is a similar thing. We have to see that who took that old seal to Viking area, it is a problem. The more details can be seen in the seal number 17M and 1186A. The horned headdress was still once seen in Viking in Scandinavia and now in Koya tribes in Telangana region, which is a important point to note.
mother goddess figures dating back to 3rd millennium BC and similar to those of Asia Minor, West Asia, Crete, Mesopotamia, Syria and Egypt and Baluchistan. All are similar. The main center of goddess cult in Baluchistan in Kulli are similar to the South Indian cult also. Sir John Marshall calls these figures as representatives of the mother or great mother, the prototype of power Prakruti, which developed into the Shakti cult in South India. She is represented by Grama Devatas, who are 61 personifying the same power. Mackay reveals the relation between Indus Valley mother goddess and the present day village deities are more resembling. According to him, in India today, she is the guardian of the house and the village, who presides over childbirth and takes more human interest in their needs. She is altogether closer to her worshippers than any of the recognized Hindu gods. The interesting factor is that the figurines found at all levels of habitation suggest that they are also objects of daily domestic worship. The mother goddess figurines from Chanchuhadaro are also similar to Mohenjo-daro type, the only difference being that they stand upon a flat or more or less similar base and recall the pre-Harappan sites of northern and southern Baluchistan. The Saptamatrikas has a theme popularized by the Guptas, but similar Saptamatrikas were seen in Harappa region also. The same Saptavahini goddess was seen in Kanchipuram and southward at Parangkaram region. However, a breakthrough we have discovered through the Saptavahini and the Matrikas is a small hamlet in Veppankulam in Srividilipuram circle in Tamil Nadu, which shows that the discovery of Simhavahini and Matrikas in the far south of India, which can be seen similar to that Harappan era. Baluchistan may be migrated from Mesopotamia region, bringing the worship of great goddess and her son consort. They settled in mountains of foothills of Baluchistan to the west of Indus Valley in the modern Pakistan by 4000 BC. The more modern proposition made by the historians in this idea is the goddess entered Baluchistan via trade network that began during the 4th century millennium BC. Because time is less, going fast. There is a story that when Shiva and Vishnu joined together, they killed Asura named Andaka and failed that. They then created the seven mothers to kill them. From each drop of the blood that fell on the ground, Andaka Asura, there rose another Asura. It is believed that the seven goddesses drank up the blood and did not allow one drop to fall on the ground, which is made easier by the Lord Shiva to kill Asura. The another version about the birth of Saptamatrika was found in the story of Vamana Purana, chapter 55. With this, I am my paper. Making it. I'm sorry, this is not more, what I read is 1/4 of my paper. Sorry, thank you so much.
Any question? The house is open for questions. Any question? Yeah. Go ahead. Go ahead, Vatna. No problem. Gargi challenged Yajnavalka, which was seen as a wonder by everyone during that period. She knows more Vedas and Upanishads than saints of that period. That is the point which I want to raise. Okay? Any more questions? Okay, thank you. Thank you so much. The continuation of this process now, as Professor Els defined the women from the constellation, now I would like to call the another star, and that is Dr. Pravesh Saxena. Dr. Pravesh Saxena is an ex-associate professor of Sanskrit in Zakir Hussain Mahavidyalaya, Delhi University, Delhi. Or aap Vedic Rishikai, Rumasha va Vagambhuri, Romsha. पर अपने विचार पेश करेंगे प्लीज. नमस्कार सबको. टॉपिक तो है वैदिक ऋषि का है रोमशाह एवं वागंभीरी, पर बिल्कुल भी उत्साहित नहीं हूँ ये पेपर पढ़ने के लिए. पहले मैं शुरू करना चाहूंगी उद्घाटन सत्र में डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी ने जो कुछ कहा और आधुनिक युग की जो आधुनिक युग क्या अभी आजकल पिछले हफ्ते में जो कुछ हम रोज समाचार पत्रों में टीवी पर देखे, हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी. प्रश्न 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 हैं बहुत सारे, इसलिए मैं पहले आज के युग की बात करूंगी, बाद में हम वैदिक युग की बात करेंगे. बहुत हैरानी होती है कि जिस हमारी वैदिक परंपरा में या जो बाद की भी हमारी भारतीय परंपरा है उसमें कहाँ स्त्री का क्या सम्मान था, क्या स्थान था, और अब क्या होता जा रहा है. हम शंकर भगवान को देखें, शंकर को देखें जिन्होंने सती की मृत्यु के बाद में पूरी दुनिया में प्रलय मचा दी. सीता के लिए सोने की लंका जला दी गई, ये सब स्त्री के सम्मान के लिए हुआ. द्रौपदी के लिए वो एक दूसरा प्रसंग है कि उसका चीरहरण हुआ लेकिन संपूर्ण कौरवों का नाश हुआ. देवी को हम जानते ही हैं कि वो महिषासुर मर्दिनी है. तो ये कब हुआ, ये एक प्रश्न किसी ने उठाया और मुझे भी ये प्रश्न बड़ा जेन्युइन लगता है कि कृष्ण के हाथ में सुदर्शन चक्र होता है, बांसुरी किसने दे दी उनके हाथ में. बांसुरी बजाना या म्यूजिक कोई गलत बात नहीं है, लेकिन एक हथियार उठाना, स्त्री के सम्मान के लिए हथियार उठाने की परंपरा हमारे जिस देश में रही, आज हम स्त्रियों के प्रति जो इतना अनाचार, इतना अधिक अत्याचार, विभत्स त्रासदी जो गुजर रही है उन पर, उसके लिए कुछ हम क्यों नहीं कर पा रहे, क्यों ये हो रहा है. और मैं दूसरी बात ये, अभी मैं चार दिन पहले यूएई से आई हूँ, दुबई और अबू धाबी वगैरह, वहाँ मैंने देखा है. हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ों से हम लोग सभी लोग सहमत ना हों, लेकिन वहाँ जो शिष्टाचार है, जो एक डिसिप्लिन है, अनुशासन है, जो स्वच्छता है, हम स्वच्छता अभियान यहाँ भी बहुत चलाते हैं, लेकिन वहाँ पर जो स्वच्छता मैंने देखी और वहाँ क्राइम 0% है, तो ये सब क्यों हो रहा है. शायद राजा को जो हमने दंड का विधान दिया था, आज हम शायद उसको भूल गए. लोकतंत्र में हम मानवाधिकारों की बात करते हैं, पर मानवाधिकार उस स्त्री का कहाँ जाता है. अभी जो डॉक्टर चिकित्सक की जो को जिस तरह से उसे गैंगरेप हुआ और उसे जलाकर मारा गया, तो हम ये सब क्या कर रहे हैं.
तो ये प्रश्न मेरे सामने है और मुझे लगता है कि इसमें रोल आप लोग भी एग्री करेंगे कि शायद ये मीडिया का है, लेकिन मीडिया की भी बात हम करेंगे। एक छोटी सी कविता मैंने इसी संदर्भ में लिखी, स्त्री मात्र देह नहीं उसमें भी वह आत्मा है जो सब द्वंद्वों क्लेशों और कलंकों से परे है। क्या उस आत्मा का अपमान करते हुए पुरुष स्वयं का अपमान नहीं कर रहे होते? सबके भीतर एक आत्मा में विश्वास रखने वाला, उपनिषदों का दर्शन जिसके बारे में हम सुबह पढ़ रहे थे, आत्मा परमात्मा ब्रह्म हम सब जानते हैं, संस्कृत वाले सब लोग इससे परिचित हैं, लेकिन सबके भीतर एक आत्मा में विश्वास रखने वाला, उपनिषदों का दर्शन क्या मात्र सैद्धांतिक है? क्या उसे जीवन में उतारा नहीं जा सकता? तो फिर क्यों क्यों आधी आबादी के प्रति यह द्वेष, घृणा, यौन हिंसा? क्यों क्यों और क्यों, प्रश्न ही प्रश्न है। तो ये जो परिस्थिति है इसके बारे में हम सभी सोचते हैं, और मुझे लगता है, और आप शायद आप लोगों में से भी कुछ लोग सहमत होंगे, मुझे लगता है कि ये सब मीडिया की वजह से कुछ ज़्यादा है। आजकल हम लोग ये बुनियाद जैसे सीरियल से नहीं बनते हैं। आजकल भाभी जी छत पर हैं या क्या क्या पता नहीं, मैं देखती भी नहीं हूँ सुनती हूँ ये क्या क्या इस तरह के सीरियल्स। और मोबाइल जो सबके हाथ में है, बच्चों के हाथ में मोबाइल, या जो हम कहते हैं ऑडियो विजुअल जो एक मीडियम है, वो तो कितना सशक्त होता है, तो पढ़ने का उतना प्रभाव नहीं पड़ता जितना हम सब कुछ देखते हैं। और आज मोबाइल में क्या कुछ नहीं है कि टीनेजर्स या बच्चे या अधेड़ उम्र के लोग भी क्या कर रहे हैं, ये सारे प्रश्न मुझे झिझोड़ देते हैं, शायद हर किसी को झिझोड़ते हैं, परेशान करते हैं कि इसका अंत क्या होगा। अब मैं आती हूँ वेद पर। वैदिक ऋषिकाएँ रोमशा एवं द्वागम फीडी, वेद पर मैंने बहुत अध्ययन किया है और वैदिक नारी को लेकर मेरा मानना है कि नारी की जो स्थिति थी उस समय, वो उसकी दृष्टि से हम वैदिक युग को गोल्डन एज कह सकते हैं। बहुत सीमा तक वहाँ स्त्री और पुरुष समान अंतर है, समान स्थिति पर है, कहीं भी स्त्री हीन नहीं है, वो आत्मविश्वास से तेजस्विनी स्त्री है, ब्रह्मवादिनी है वहाँ। लेकिन उसके बावजूद हम देखें कि स्वयं ऋग्वेद में बहुत सारी हमें ऐसे कथानक मिलते हैं, अपाला का कथानक है और यहाँ मैंने रोमशा का लिया है। रोमशा ऋषि का जो है उसके पति एक राजा थे और बहुत ही ऐश्वर्यशाली राजा, और रोमशा स्वयं ब्रह्मवादिनी थी अर्थात पढ़ने लिखने वाली, मंत्रों का दर्शन करने वाली। अब वो पति जो है, क्योंकि उसके पास बहुत अधिक धन संपत्ति है, ऐश्वर्य है, और वो ऋग्वेद में बहुत सारी दान स्तुतियाँ हैं, काक्षीवान नाम के ऋषि को वो बहुत सारा धन संपत्ति दक्षिणा के रूप में भी देता है, बड़े प्रभूत सोम याग करता है, युद्ध करके उसे जो है ऐश्वर्य नहीं पाना है, यश नहीं पाना है, वो सोम याग करके बड़े बड़े विशाल और बहुत सारी दक्षिणाएँ, प्रभूत दक्षिणाएँ उनको देता है, तो इतना पैसा है। अब रोमशा बृहस्पति की पुत्री कही गई है, ब्रह्मवादिनी है और राजा है, उसका पति जो है ऐश्वर्यशाली राजा है, लेकिन उसकी स्थिति क्या है, वो बिल्कुल उपेक्षिता है, उसको पत्नी का अधिकार भी नहीं मिल रहा। मतलब एक समाज जिसे हम आज की दृष्टि में कह सकते हैं कि वो गोल्डन एज है, वहाँ भी कहीं ना कहीं हम इस तरह के प्रसंग में जाते हैं। तो रोमशा क्या करती है, केवल कुछ एक मंत्र उसने जो है कहे हैं, और रोमशा शायद प्रथम वो है जो अपनी अस्मिता के लिए प्रश्न उठाती है। उपोप ने परामृश मामे दभ्राणी मन्य था सर्वाम अस्मी रोमशा गंधारी नाम इव अविका, अर्थात मेरे समीप आओ। वो रोती धोती नहीं है, अपने अधिकार के लिए लड़ती है और वो कहती है अहम अस्मी रोमशा, ये डिक्लेयर करती है आई एम रोमशा, आप मेरी उपेक्षा नहीं कर सकते, यू कैन नेवर नेग्लेक्ट मी, मेरे समीप आओ, मेरा भली भांति स्पर्श करो, मुझे अल्प मत समझो, मुझे अयोग्य मत समझो, तो मैं गंधार देश की अविका के समान रोमों वाली हूँ, अर्थात मैं पूर्ण यौवना हूँ। अर्थात बार बार उसका उपशब्द का प्रयोग करना कि वो पति का नैकट्य चाहती है और पति से स्पष्ट कहती है कि अहम अस्मी रोमशा, मैं रोमशा हूँ। तो लगता है कि जब ये रोमशा जो है अपने अधिकार के लिए पहली बार यहाँ पर आवाज़ उठाती है,
छोटा मत समझो, अर्थात इस मंत्र की व्याख्या में यही कहा जा सकता है कि स्त्री को अगर कोई उपेक्षा कर रहा है, उसका पति भी कर रहा है, तो उसे आवाज़ भी उठानी चाहिए। अपनी अस्मिता की रक्षा के लिए उसे अपनी आवाज़ को बुलंद करना ही पड़ेगा, जैसा कि रोमशा करती है। और लगता है कि शायद ये ऐसी सशक्त अभिव्यक्ति है आत्मविश्वास की, जिसने नारी को आदिशक्ति के रूप में प्रतिष्ठित किया। दूसरी ऋषिका है वागम्रिणी। वागम्रिणी तो आत्मविश्वास से ओतप्रोत है। किसी ने कहा कि अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, लेकिन वागम्रिणी कहती है कि मैं सबला हूँ। और वो कहती है अहम राष्ट्रीय कहाँ गए, समाप्त करूँ, अहम राष्ट्रीय संगमनी वसुनाम अहम कामये तम उद्रम यम कामये तम उद्रम करोनी, कि मैं शक्ति रूप हूँ और मैं जिसको जो चाहे वो बना सकती हूँ। तो कहने का भाव यही है कि वागम्रिणी या रोमशा जैसी वैदिक ऋषिकाएँ जहाँ जिस देश में हो वहाँ पर स्त्री के प्रति इस प्रकार की विचारधारा और इस प्रकार का अनाचार होना एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण त्रासदी है। मुझे लगता है कि हम लोगों को हम सब जीवियों का ये कर्तव्य है कि हम कहीं ना कहीं ये आवाज़ उठाएं कि ये मीडिया में जो कुछ भी अनर्गल दिखाया जा रहा है, जो कुछ भी अश्लील दिखाया जा रहा है, कहीं ना कहीं उस पर रोक होनी चाहिए। और जो कुछ हो रहा है वह भी लोकतंत्र है, ठीक है राजतंत्र की तरह हम उस तरह से या तानाशाही नहीं चला सकते हैं, पर लोकतंत्र में भी एक सीमा होती है कि अपराध की सीमा होती है, उस अपराध के लिए दंड के जो अधिकारी हैं उनको दंड दिया ही जाना चाहिए। धन्यवाद। थैंक यू सो मच मैम। एनी क्वेश्चंस? द हाउस इज ओपन फॉर द क्वेश्चंस। टू क्वेश्चंस वी कैन टेक। उसको डंडे से मारा था।
Thank you so much, ma'am. Now we have the next speaker, Dr. Nishi Arora. She is an associate professor in Sanhita or Siddhant Ayurved, Tibetiya Mahavidyalaya. And she is going to present her views on Samkalin Paripeksh mein Vedic Gyan Sampada aur Nari. मैं सबसे पहले वेव्स से जुड़े जितने भी लोग हैं उन सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ